Hello, kids. There are times when we are afraid to do certain things. But if we get over that fright and we do what we are afraid of, what do we feel then? Maybe what this little kite also felt. So, the title of the poem is The Little Kite. I can never do it, the little kite said. As he looked at the others high over his head, I know I should fall if I try to fly. Try, said the big kite, only try. Or I fear you will never learn at all. But the little kite said, I am afraid I will fall. Ab apne se upar Urti hui buddy buddy kites ko de karki choti patang thoda darga. और उसको लगा कि मैं तो ये कर ही नहीं सकती लेकिन उड़ती हुई बड़ी पतंग ने उसको थोड़ा हौसला दिया हिम्मत दी अरे कोशिश तो करो मगर ये छोटी पतंग क्या बोली मुझे डर है कि मैं शायद गिर जाऊंगी। द बिग काइट नॉडेड आ वेल गुड बाय आई एम ऑफ एंड ही रोज टू वर्ड्स द ट्रैंक्विल स्काई एंड द लिटिल काइट्स पेपर स्टर्ड एट द साइड एंड ट्रेवलिंग ही शुक हिम सेल्फ फ्री फॉर फ्लाइट तो ये बड़ी काइट को उड़ता देख कर के अब बड़ी काइट ने पहले क्या बोला ठीक है तुम नहीं उड़ना चाहती मैं तो चली तो बड़ी काइट उड़ गई उसको देख कर के ये जो छोटी पतंग नीचे ज़मीन पर थी ये थोड़ी सी हिली और थोड़ा काँपते हुए इसने क्या कहा चलो उड़ के देखते हैं फर्स्ट वर्लिंग एंड फ्राइटेंड देन ब्रेवर ग्रोन अप अप ही रोज थ्रू द एयर लोन टिल द बिग काइट लुकिंग डाउन कुड सी द लिटिल वन राइजिंग स्टेडली पहले तो डरते हुए थोड़ा थोड़ा उड़ी लेकिन फिर वो ऊपर उड़ती गई और जैसे वो ऊपर उड़ी तो जो बड़ी काइट पहले ऊपर थी ना उसने नीचे देखा कि ये तो ऊपर स्टेडीली आ रही है देन हाउ द लिटिल काइट थ्रिल्ड विद प्राइड एज ही सेल्ड विद द बिग काइट साइड बाय साइड वाई फार बिलो ही कुड सी द ग्राउंड एंड द बॉय इज लाइक स्मॉल स्पॉट्स मूविंग अराउंड जैसे जैसे ये काइट छोटे वाली बड़ी के साथ आती गई इट वॉज फिल्ड विद सो मच ऑफ प्राइड और उड़ते उड़ते जब नीचे देखा तो छोटे बच्चे छोटे छोटे से स्पॉट्स की तरह लग रहे थे दे रेस्टेड हाई इन द क्वाइट एयर एंड ओनली द बर्ड्स एंड क्लाउड्स देयर ओह हाउ हैप्पी आई एम द लिटिल काइट क्राइड एंड ऑल बिकॉज आई वॉज ब्रेव एंड ट्राइड ऊपर क्वाइटली उड़ते हुए बहुत पीसफुल था आसपास दोनों को सिर्फ क्लाउड्स और बर्ड्स नज़र आ रहे थे और छोटी काइट ने क्या एडमिट किया कि आई एम सो हैप्पी बिकॉज आई वॉज ब्रेव एंड ट्राइड दैट इज़ वाई आई कुड एंजॉय द सीन सो होपफुली आज के बाद हमें अगर किसी भी चीज़ से या किसी काम को करने से डर लगेगा तो हम एटलीस्ट कोशिश ज़रूर करेंगे कहते हैं ना कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती